किसी भी व्यक्ति को ज्यादा समझाने और सुधारने में मत लग जाना। हर इंसान अपनी समझ से ही बदलता है, दूसरों की कोशिश से नहीं। जब हम किसी को बहुत समझाते हैं तो वो उसे दबाव समझने लगता है। इंसान की लाइफ में जब बुरा टाइम आता है ना, तो उसके पास में 3 ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन होता है कि उदास हो जाओ, रोते रहो, जो कि बहुत सारे लोग करते हैं। दूसरा ऑप्शन है कि जीना सीख लो, ये भी करते हैं काफी लोग करने वाले। और तीसरा ऑप्शन है कि जीने के साथ साथ ना एक लक्ष्य भी सेट कर लो। थोड़ी तकलीफ होगी, लेकिन उसके बाद जिंदगी बड़ी मजे